नमस्ते दोस्तों, दिमाग हिला देने वाले एक और फैक्ट के लिए तैयार हो जाइए। चलो शुरू करते हैं। क्या आप जानते हैं कि आप सोते समय छींक नहीं सकते? जी हां, आपका शरीर असल में रिफ्लेक्स को दबा देता है जब आप गहरी नींद में होते हैं। भले ही आपका शरीर धूल या पॉलन जैसे एलर्जेंस के संपर्क में आए, आपका दिमाग आपको छींकने से रोकता है ताकि आपकी नींद खराब ना हो। तो अगली बार जब आप उठकर छींकें तो याद रखना, आप पूरी रात बिना एक भी छींक के गुजार चुके हैं। कमाल है ना? अगर आप और भी ऐसे ही दिमाग हिला देने वाले फैक्ट्स चाहते हैं तो ट्रूथ टैब को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलना। अगली बार मिलते हैं।